हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू आर फाइन एंड फीलिंग सेफ। वेलकम बैक हम सबके अपने यूट्यूब चैनल बीएमएस लेक्चर 17 में। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा डेट्स इज कास। इम्पोर्टेंट टॉपिक है। प्राणवायु स्रोतस की डिसीजेज हम अब स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आता है कास। कास क्या होता है? कसनति शिर कंठात ऊर्ध गच्छति वायुर इति कास शुष्को व स कफो व अपि कसनात कास उच्यते। क्या बोला इन्होंने? सबसे पहले अ, कस्ती कस्ती शिरा कंठ ऊर्ध गच्छति वायुर इति कास। मतलब जो आपकी प्राण वायु जब एग्रीवेट हो जाती है तो वो क्या करती है? कम आउट ऑफ द माउथ विद टिपिकल नॉइज के साथ आती है, उसे कास कहते हैं। शुष्को व स कफो मतलब कि वो ड्राई भी हो सकती है और वो सकफ भी प्रोडक्टिव भी हो सकती है। ठीक है। नेक्स्ट आते हैं इसके सामान्य निदान। तो जो भी आपके जैसे बेसिकली प्राणवायु स्रोतस की व्याधि होते हैं, तो इसमें आपके जो निदान रहते हैं वो रहते हैं धूम, रज, अतिव्यायाम, ठीक है, रुक्षण पान का, भोजन का बीमार गमन होना, वेग अवरोध से होता है। विशेष निदान में क्या आएगा? वात, पित्त, कफ, शतज, शयज। बेसिकली आपके जो कास होती है वो 5 टाइप की होती है। डेट्स इज वात, पित्त, कफ, शतज और शयज। वात में क्या आएगा? रुक्ष, शीत, कषाय, अल्प भोजन की वजह से, उपवास, अति व्यायाम, मिथुन, वेग धारण की वजह से। ठीक है। और पित्त में सारे पित्त वाली चीजें आएंगी, कफ में भी कफ की, और शत में जो आएगा वो आपके रुक्ष, अन्न और अल्प भोजन और अति मिथुन और ज्यादा भार ढोने की वजह से, ज्यादा चलने की वजह से, ज्यादा युद्ध करने की वजह से शत होता है। क्षय में क्या आएगा? क्षय कब होगा आपका? ज्यादा मिथुन करने से, घृणा, चिंता और विषम असात्म्य भोजन करने से। ठीक है। अब आते हैं इसकी संप्राप्ति। जैसे ही आपने निदानों का सेवन किया, आपकी जो वायु है वो ऊपर की तरफ जाएगी और वायु क्या करेगी? उदान वायु के करैक्टर्स को अटेन करती है और स्रोतस में संग करती है। कहाँ पे? कंठ और उरस्थल में। जिससे क्या करती है? वो अक्षेप और पीड़ा करती है, हनुप्रदेश, मन्या और नेत्र में, और काश को प्रोड्यूस करती है। आई रिपीट, सबसे पहले क्या हुआ? आपने निदानों का सेवन किया। निदानों का सेवन करते ही आपकी जो वायु है वो ऊपर की तरफ जाएगी। फिर जो वायु है वो आपके उदान वायु के करैक्टर्स अटेन करेगी। उससे क्या होगा? फिर स्थान संशय करेगी वो, स्रोतस में संग करेगी, बेसिकली कंठ में और उरय में। देन आफ्टर क्या होगा? अक्षेप और पीड़ा करेगी हनु प्रदेश में, मन्या में, नेत्र में, और वहां पे कास को उत्पन्न करती है। फिर आते हैं इसके पूर्व रूप। पूर्व रूप में क्या आता है? शोक पूर्ण गलास्यता। ऐसा रहता है कि गला जैसे ब्लिस्टर्स फील्ड होती हैं थ्रोट और माउथ में, और ईचिंग रहती है। ठीक है। फिर कंठे कंडुश्च भोज्य नाम अवरोधश्च जायते, और उसको डिफिकल्टी रहती है स्वेलोइंग में। आपको पता है जब आपको खांसी होती है, खांसी होने से पहले ऐसा रहता है गले में कुछ चुभ सा रहा हो। ठीक है। और ईचिंग रहती है और आपकी ऑब्स्ट्रक्शन होती है और डिफिकल्टी होती है स्वेलोइंग फूड में। अब इसके लक्षण आते हैं अकॉर्डिंग टू डिफरेंट डिफरेंट भेदस। कांस में बेसिकली 5 होते हैं: वात, पित्त, कफ, शत और क्षयज। तो जो वात में आएंगे, वात में क्या आएगा? हृत, पार्श्व, उरय, शिरशूल, शुष्क खांस। वात में कैसी आती है? ड्राई कफ होती है। ठीक है। स्वर में दुर्बलता, शोभ और मुंह आएगा। पित्त में आपकी क्या होती है? पित्त निस्टीव। कैसा होगा? इसमें जो स्फोटम होगा वो पित्त कलर का। पित्त इसमें अक्षी रहती है, तिक्त आस्यता, इसमें तिक्त मुख रहता है, टेस्ट उसका कैसा रहता है, और दाह, तृष्णा, मोह और भ्रम रहता है। कफ में बहुल, मधुर, स्निग्ध, निस्टीव। ठीक है। बहुत सारा मीठा और स्निग्ध बहुल इसमें स्टीव होता है। घन कफ होता है, ये आपकी प्रोडक्टिव कफ होते हैं। मधुर, आस्यता, गौरव और अरुचि होता है। शत में कैसा आएगा आपके पास? पूर्व शुष्क काश। पहले तो ड्राई कफ होती है, देन आपकी कैसी आएगी? रक्त स्टीवन होगा। फिर कंठ और उरशूल और पारावत कुंजन। वेरी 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 इंपॉर्टेंट बेसिकली सिम्टम है। शत में आपका क्या आएगा? पारावत कुंजन आता है। पारावत कुंजन जैसे कि ये कबूतर के जैसे आवाज करता है उसकी तरह ही आती है इसमें। ठीक है। शत में। क्षय में क्या होगा? दुर्गंधित हरित और रक्त वर्ण का स्टीवन पूया के साथ आएगा, और दुर्बल कृश हो जाता है इसमें पेशेंट, और पार्श्व में शूल होता है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके साध्य साध्यता की। तो इसमें वात, पित्त, कफ आपके साध्य हैं, सारे लक्षण युक्त, और शत और क्षयज आपका असाध्य है। और जो वृद्ध रोगी है, जो मतलब ओल्ड एज हो गई है जिसकी, वो आपका कृत साध्य है। नेक्स्ट आता है इसका वातज कास का चिकित्सा। वातज कास में आपको क्या ट्रीटमेंट याद रखना है? बेसिकली देखो, वातज कास में आपको रखना है रुक्ष से अनिल,
कासमादो स्नेह उपचारित। देखो रुक्ष से नील मतलब कि वात वाली जो नील मतलब रुक्ष इसमें रहती है ड्राई वाले में। कासमादो स्नेह उपचारित, सबसे पहले इसमें स्नेहन करना है। सर्पी भी बस्ती भी पेया यूष शीर रस आदि भी। सर्पी भी बस्ती भी, सर्पी देना है, घृत मतलब बस्ती देना है, पेया यूष शीर रस आपको देना है। वातघन सिद्धि स्नेह आदि धूम लेहश्च युक्ति, और वातघन सिद्ध से आपको स्नेह और धूम और लेह करना है। ठीक है। और अभ्यंग परिषेक स्निग्ध स्वेदश्च बुद्धिमान, और अभ्यंग और परिषेक उसका करना है, स्निग्ध और स्वेन बुद्धिमान पुरुष को करना चाहिए। ठीक है जी। तो बेसिकली वात है, वात से आप क्या क्या याद कर सकते हो कि वात है, वात में हमें स्नेहन करना है। स्नेहन जैसे कि घी देना है, बस्ती देना है, पेययुष शीर देना है, और वातघन से हमें स्नेहाद्य धूम लेह देना है। ठीक है। और अभ्यंग और परिषेक करना है। ओके। तो बात करते हैं स्नेहन। स्नेहन आपको घृतपाल, वही बात जो मैंने आपको बोली है, स्नेहन बाय घृतपान बस्ती पेयायुष शीर। ठीक है। उसके बाद वातगन सिद्धे। ठीक है। इसमें घी तेल आता है। नेक्स्ट इसमें स्वेदन, आपको स्निग्ध स्वेद कराना है। इन केस ऑफ मल और अपान वायु अवरोध, ध्यान से सुनना, अगर आपके मल और अपान वायु का अवरोध है तो आपको स्निग्ध बस्ती देनी है। ठीक है। अगर आपका पित्त का अनुबंध है तो घृत का सेवन करना है आफ्टर फूड, और अगर आपका कफ का अनुबंध है तो स्निग्ध विरेचन देना है। स्निग्ध विरेचन देना है, वमन कास में नहीं देते हैं। ओके। तो इसके अंदर कफ में क्या आएगा आपके पास, अगर कफ है तो आपको वहां पे स्निग्ध विरेचन देना है। अंडरस्टूड। नेक्स्ट आता है आपके पास औषध योग। औषध योग की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको क्या क्या आएगा, बेसिकली शीतोपलादी, और इसमें बेसिकली अगस्त्य ऋतु याद रखना है आपको। आपको याद रखना है शक, SAK शक, लिख लो शक, तालिश, शक तालिश पर, शक तालिश पर। ओके। तो ये क्या बना, शक्तालिश पर। ऐसे बना है यहाँ पे आपका शीतोपलादी चूर्ण। ई से बने अगस्त्य ऋत की, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है। के से यहाँ पे कासांतक रस और कंटकारी क्वाथ और कंटकारी घृत आएगा। तालिश मतलब तालिश आदि चूर्ण आता है। पर मतलब पंचामृत और व्योश आदि वट्टी और मनशिला, आप याद कर लेना। ठीक है। नेक्स्ट आता है पित्त। पित्तज कास की क्या चिकित्सा रहेगी, पेति के सकफे कासे बुमनम शर्पिशा हितम, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। ठीक है। पेतिक कास में क्या करना है, अगर आपको हो सके तो ये वन वन लाइन जरूर याद करना। देखो आपको मैं याद कराती हूँ, फिर भी सबसे पहले वात पे ही आते हैं। वात में आपको याद रखना है कि क्या करना है, रुक्ष से अनिलम कासम आदो स्नेह औपचरित, कि सबसे पहले इसमें स्नेहन करना है। देन किससे, सर्पी भी बस्ती भी पेय यूज शीर रस आदि भी। फिर वात घन सिद्धि स्नेह आदि धूम लेश युक्ति, अभ्यंग परिषेक स्निग्ध स्वेद बुद्धिमान। अंडरस्टूड। ठीक है। बार बार आप वीडियो सुनोगे तो आपको ये श्लोका याद हो जाएगा, बार बार रिपीट करना, ये आप अपने आप आपको लर्न हो जाएगा। पित्त की बात करते हैं, इन्होंने कहा है पेटी के सकफे का से, अगर सकफ के साथ अगर है पित्त वाला तो वमन कराना है। वमन सर्पिशा हितम, वमन और घृतपान इसमें बेस्ट रहता है। पित्त दोष सतत शीत मधुर च क्रम भजेत, इसमें क्या करना है, अगर आपके दोष अगर कम है तो आपको वहां पे क्या देना है, शीत और मधुर क्रम से आपको देना है, शीत और मधुर। अंडरस्टूड। आई रिपीट, पेतिके से कफे का से, पेतिके से कफे का से वमन शर्पिशा हितम, कि जो पेतिक और अगर विरेचन, देखो पेतिक है तो आपको पित्त के साथ अगर कफ है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, वमन कराना है, और क्या कराना है, सर्पिशा हितम होता है। ऋत दोष सतत, अगर कम दोष है और मतलब आपके दोष को कम करना है तो आपको क्या करना है, वहां पे शीत मधुर चक्रम भजेत, शीत और मधुर आपको वहां पे यूज करना है। ठीक है जी। पेते के सकफे खासे वमन सर्पिशाम हितम ऋत दोष सतत शीत मधुरम चक्रम भजेत। और औषध योग की बात अगर इसके अंदर करते हैं तो जैसे कि इसमें आपको शर्करादि, मृद्दिकादि अवलेह, ठीक है, पिप्पल्यादि, पसेय और स्थिर आदि, और कासर गुटिका। कासर गुटिका तो आप याद कर सकते हो, कासर गुटिका है जी स्थिर, पित्त जो है वो स्थिर है। ठीक है। पित्त में स्थिर कासर गुटिका देनी है, पित्त में स्थिर कासर गुटिका देनी है। ठीक है। तो पित्त में मतलब कि पित्त में पिपली आदि अवलेह। ठीक है जी। म से मृदिक आदि अवलेह, स्थिर से स्थिर आदि शीरपाक, कास से क्या आएगा आपके पास, कासर गुटिका।
ठीक है जी। तो यहाँ पे आता है आपका, नेक्स्ट आता है कफ। कफ में क्या करना है, बलिन वमनेर आदो शोधितम कफ कासेन। वमन आपको स्टार्टिंग में कराना है शोधन कफ के केस में। यव अन्य कटु रुक्ष उष्ण कफ घनिश्च आप्य उपचारित। इसमें क्या लिखा है, यव देना है और यव अन्न देना है, कटु रुक्ष उष्ण और कफ घन इसमें उपचार करने हैं। ठीक है। बलिन बलिन वमनेर आदो, बलवान पूर्वक आपको क्या करना है, वमन कराना है स्टार्टिंग में शोधित कफ कासीन, कफ के कास में। और यव अन्न उसको देना है, कटु रुक्ष उष्ण और कफ घने इसमें उपचार करना है। अंडरस्टूड। औषधि इसमें आपको क्या याद रखना है, सारे क से आएंगे, क में आपको कफ में सारे क के याद रखने हैं। दैट्स इज कफ कुटार रस, कटफल आदि क्वाथ, कंटकारी क्वाथ, कंटकारी घृत, कंटकारी क्वाथ, कंटकारी घृत आपके बात में भी था। ठीक है, और इसमें भी आएगा। और कफज, कासर, पिपली और कासमर्द आदि योग और धूम। अंडरस्टूड। तो कैसे आएगा। नेक्स्ट आता है शत का। अब शत है, उस बंदे को शत हुआ है तो क्या करना है आपको, दैट इज कासम अतिथेकम मत्वा शतम तव्य जयेत मधुरे जीवनीश्च बल मास विवर्धने। क्या बोला है, अत्यायिक चिकित्सा करनी है इसके अंदर। ठीक है, मतलब क्रम से आपको क्या करना है, मधुर जीवनीय और बलवर्धक, बल और मांसवर्धक औषध देना है। अगर किसी में शत हुआ है, चोट अगर ऐसे अब आप समझो तो उसमें बल कम हुआ है, बात ज्यादा बड़ी होगी, तो वहां पे आपको मधुर जीवन, बल और मांसवर्धक आपको औषध प्रयोग करनी है। और पित्त कास के समान इसमें चिकित्सा करनी है, पित्त कासवत इसमें चिकित्सा करनी है, घी दूध पिलाना है। और तृण पंचमूल आदि सिद्ध से आपको अजा दुग्ध देना है। क्या देना है, तृण पंचमूल सिद्ध से अजा दुग्ध देना है। नेक्स्ट आती है क्षय। अगर किसी को क्षय, कमी है, दुर्बल है, सारे लक्षण युक्त है, तो बेसिकली अचिकित्सा होता है। ठीक है, लेकिन फिर भी इसमें लिखा है व्यत्स्यात् क्षय कासिमभ्यो बल्य सर्वहित भवे। मतलब व्यत्स्यात होता है अल्टरनेटिवली, अल्टरनेटिवली हमें इसमें क्या क्या देना है। देखो, अगर नया नया क्षयज कास है तो आपको मृदु शोधन और भृंगन देना है उसको। ठीक है, अगर बाद की बात है, फिर आपको व्यत्यात चिकित्सा करनी है, अल्टरनेटिव आपको दीपन, भृंगन, श्रोत शोधन चिकित्सा करनी है। पहले अग्नि को प्रदीप्त कराओ, अग्नि को प्रदीप्त करा के उसको थोड़ा मोटा करो, उसके बाद श्रोतस को शोधन कर दो। ठीक है, अग्निदीप्त, भृंगन और श्रोतस का शोधन। और जो सहज घास होती है वो सन्निपातज होती है, तो त्रिदोषगण चिकित्सा आप इसमें अडॉप्ट कर सकते हो। और द्राक्षादि लेह और पद्मक आदि लेह का प्रयोग इसमें कर सकते हो। तो अगर क्षय हो गया तो डीपी नहीं लगानी है, डीपी डेट्स इज द्राक्षादि लेह और पद्मक आदि लेह जो है वो इसमें प्रयोग करना है। ठीक है, तो इसके अंदर ट्रीटमेंट इंपॉर्टेंट है आपकी। तो सबसे पहले आपको बात में याद रखनी है, बात में आपको क्या याद रखना है, रुक्षस्य अनिलम कासम आदो स्नेह उपचरित सर्पे भी बस्ती भी पेयु शीर रसादि भी वात गणे सिद्धे स्नेहाद्य धूमलेश युक्ति अभ्यंग परिषेक स्निग्धे स्वेदश्च बुद्धिमान। फिर पित्त में क्या आएगा, पेति के सकफे कासे वमनम सर्पिशाहितम। आफ्टर दैट हृत दोष सतत शीत मधुरम च कर्म भजेत। नेक्स्ट आता है इसके अंदर योग बता दिए थे, पित्त में स्थिर कास, हर द्रव्य देने हैं। कफ में क्या आएगा, बलिन कासम आदो बलिन वमनेर आदो शोधितम कफ कासीन यव अन्न कटु रुक्ष उष्ण कफ घनेश चाप्य उपचारित। अगर श्लोक नहीं याद होता कोई बात नहीं, पर मीनिंग पक्का याद रखना है। ठीक है, और शत में क्या आएगा आपके पास, इसको मधुर जीवनी और बल और मांसवर्धक देना है। और पित्त कास्वत चिकित्सा करनी है, घी दूध देना है। और तृण पंचमूल सिद्ध आपको अजय दुग्ध देना है। श्याम में बेसिकली चिकित्सा होता है, फिर भी आपको इसके अंदर क्या करना है, व्यत्य साथ चिकित्सा देनी है। अल्टरनेटिवली दीपन, भृंगन, श्रोतो शोधन देना है, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा क्लास कंप्लीट हो गया। अगर आपके इसमें कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट कर देना। और आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और जिसने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि अब हम सारी प्राणवायु श्रोतस की व्याधियां करेंगे। आफ्टर दैट इसके हम श्वास पढ़ेंगे। ठीक है, और अब तक के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।